कभी सोचा है अगर आज आसमान से कोई ऐसी आवाज आए जो पूरी दुनिया को हिला दे, तो क्या हम तैयार हैं? क़यामत से पहले की सबसे बड़ी निशानी सामने आ चुकी है। लोग अब भी हंस रहे हैं, मस्ती में हैं, जैसे कुछ हुआ ही नहीं। धरती कांप रही है, आसमान फट रहा है, मगर इंसान फिर भी गफलत में डूबा हुआ है। अल्लाह ने कहा था, जब बड़ी निशानी आएगी तो तौबा के दरवाजे बंद हो जाएंगे। भाइयों, अब भी वक्त है। वो पल आने से पहले अपनी जिंदगी बदल लो, क्योंकि उस दिन न दौलत काम आएगी न दुनिया का नाम। अगर दिल में जरा सी भी रोशनी बाकी है तो आज ही तौबा करो, ईमान को ताजा करो और इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करो ताकि ये पैगाम हर दिल तक पहुंचे। Go!